पार्सल। तो आए नहीं आज अभी तक ऑफिस से, और आज हम आ गए हैं टाइम से। तो मुझे लग रही है बहुत तेज भूख लिटरली। अब मैं बनाने वाली हूँ मेरा व्रत वाला खाना आज। तो मैं बना रही हूँ बस अभी अपना व्रत वाला खाना, क्योंकि वो आएगी लेट, तो उनका शाम को 6 बजे बना दूँगी। तो मैं अपना बनाती हूँ। ये आया है हमारा एम कैफीन का पार्सल, जिसमें मैंने मंगाए हैं फेस वॉश एंड साथ में पिछले 4 सालों से कैफीन, और इस बार मैंने स्क्रब भी मंगवा लिया। ये फ्री आया है इसके साथ में, या बाय 1 गेट 1। ठीक हो गया है हमारा पूल स्टार्ट। हाय एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सब बढ़िया होंगे, और हम भी बहुत बढ़िया हैं। सुबह सुबह भी उसे 8, और मैं थोड़ी जल्दी उठ गई थी क्योंकि मुझे आज ऑफिस भी जाना है और काम भी निपटाना था, पूजा भी करनी है। तो इसीलिए मैं 6 साढ़े 6 बजे के आसपास उठ गई थी। उठ के मैंने सारे कपड़े भी धुल दिए हैं। अभी कुछ बचे हैं वो भिगो के रखे हैं, उसको दोपहर के टाइम धुलेंगे ये। और बस अचन सो रहे हैं, मैंने उठाया नहीं है, इसलिए मैं आपसे बाहर आके बात कर रही हूँ। और बस अभी मैं जा रही हूँ नहाने। अब बाथरूम साफ़ करना है, वो साफ़ करके फिर मैं नहाने जा रही हूँ। फिर अंदर रूम में झाड़ू पोछा करके फिर काम वाली दीदी आ जाएंगी, और फिर वो झाड़ू पोछा करके घर में कर देंगी। और हाउस से पहले मुझे डस्टिंग भी निपटानी है, लेकिन अंदर का भी तो उठ जाएंगे, इसलिए बाहर के निपटा देती हूँ, और फिर अंदर के तो मुझे वो उठ जाएंगे। आज का दिन कैसे जाता है। और पिछले रातों में इतने सारे दिन से ब्लॉग में शूट नहीं कर पाई थी। कुछ क्लिप्स ली थी वो मैं एड ऑन कर दूँगी, लेकिन ज़्यादा नहीं कर पाई, बिकॉज एक दिन पापा आ गए थे गाँव से, उनके साथ कुछ लोग आए, ज़्यादा बिजी थी। रात में वो लोग पहुँचे थे 12 बजे, और 2-3 बजे मैं सोई। फिर उसके बाद 5 बजे उठ फिर जा रही थी। तो मतलब रूटीन ऐसा हो रखा है, तो ऑफिस जल्दी का हो गया 8 बजे का, और ऐसी हालत हो रखी है ना कि टाइम ही नहीं मिलता शूट करने का। और कोई बात नहीं, आज का दिन आपके साथ शेयर करते हैं। जी जनाब। तो क्या प्लान है संडे का? तो तुमने मेरा वाला प्लान ले लिया। है भाई, नहीं, अभी ब्रेकफास्ट किया है। आज संडे है ना, मेरे बच्चों का पेपर है 5 मई को। बच्चों का बहुत सारे बच्चे उनका पेपर है 5 तारीख को, तो मुझे मिलना है। अभी 2-3 दिन से मिली नहीं। तो हमारा संडे खराब। नहीं, 12 बजे जाऊंगी, 2 बजे तक आ जाऊंगी। तो 11 तो बज गए। अब बस मिल रहे हो तो हम आराम से राजा बाबू बन के रहेंगे आजा के घर में। एंजॉय एंजॉय एंजॉय। सवार गोरिए फुੱਲ ਲੈਂਦਾ ਏ ਨਿਆਰੇ ਤੇਰਾ ਯਾਰ ਗੋਰੀਏ ਕਾਟੋ ਫੁੱਲਾਂ ਤੇ ਰਹਿੰਦੀ ਆ ਸਵਾਰ ਗੋਰੀਏ ਫੁੱਲ ਲੈਂਦਾ ਏ ਨਿਆਰੇ ਤੇਰਾ ਯਾਰ ਗੋਰੀਏ ਨੀਂਦ ਫੁਰਗੇ ਨਾਤੀ ਕਾੜੇਰੀ ਪੁਜੀਆ ਤੇ ਨਾਲ ਖੱਟਾ ਚਾਰ ਚੱਲਦਾ ਲਾਈ ਬੋਤਲ ਤੁਹਾਡੀ ਕੋਈ ਕਾਵੇ ਨੀ ਠੇਕੇ ਤੇ ਬਾਹਰ ਚੱਲਦਾ ਬਾਕੀ ਸ਼ੇਰ ਗਿਣਤੀ ਨਾ ਕੋਈ ਵੀ। दही खा के कहाँ चले? ऑफिस। तो आज तो भाई मौज ही लेगा। क्या करूँगी 2 घंटे? मैं जिंदगी रिलैक्स करूँगा अपनी लाइफ में। पर जा रहे हैं ऑफिस, क्योंकि हमारे बच्चों से मिलने डेली नहीं मिलती। डेली नहीं मिलती बच्चों। जो हमारा पुराना टारगेट बैच है वो मैंने क्लोज कर दिया था जनवरी में। तो बच्चे डेली टेस्ट दिन आते हैं हमारा, और अभी 5 मई को एग्जाम है, और आज 14 अप्रैल हो गया, तो 15 दिन बचे हैं। तो मेरा ये है कि अभी उनसे मिलूँ। 1 महीने उनको 28 तारीख का सेशन लगा रखा है, 2 तारीख का लगा रखा है। तो बच्चों को जिन पूरे साल जिनके साथ मेहनत करी है, ये एंड मोमेंट आया है कि उनका
एग्ज़ाम है और बच्चों को थोड़ा सा मोटिवेशन की ज़रूरत है। जिस टीचर से वो पढ़ते हैं उसकी शक्ल देख के उनमें मोटिवेशन आ जाता है। तो मैं करूँ मोटिवेट? नहीं, वो मेरी शक्ल देख के मोटिवेट। अरे मैं बहुत तगड़ा मोटिवेटर हूँ। तो अभी बस उनसे मिलने जा रही हूँ। इतनी मोटी मोटी बात करता हूँ मैं। उनसे मिलने जा रहे हैं, थोड़ा सा देखते हैं कि जो भी डाउट्स वगैरह होंगे वो क्लियर करते हैं। और अदरवाइज मेरा ये रहेगा कि हर संडे में उनसे मिलूँ। 2 संडे बचे हैं बस, तीसरे संडे को उनका एग्जाम। बाय बाय। छोड़ के आओ। बाय। ओह माय गॉड। बहुत तेज हो रही है यार, बहुत गर्मी है, बट चलते हैं। क्या मांगा अभी? ठंडे दे ठंडे। ठंडाई। तो मैं तुम्हें अपनी पसंद का एक गाना सुनवाता हूँ। मेरी पसंद का भी चला लो, अपनी पसंद के ही चल रहे हैं। सुनो मेरे सुन गाना। नो। कैसा मजा आ गया? मेरा कंपिया पे आए लूनू किਵੇਂ ਦੱਸ पीछे कुत्ता दारू नहीं है, वो है उसमें ठंडाई। ये हमारे गद्दे गद्दे डबल बेड के गद्दे, मैट्रेस। नाम तो गद्दे कहेंगे, मैट्रेस आ गया। मैं भी यही सोच रही थी आगे। वो ये कह रहे हैं कि भैया वैक्यूम से बनता है। वैक्यूम से? हाँ कह रहा है ये एक बार निकलने में बंधेंगे भी तुमसे। ऑब्वियसली नहीं बंधेंगे। मैं वही तो सोच रही हूँ इसमें बांधे कैसे ये। बस हम कर रहे हैं इसकी अनपैकिंग। लेट्स सी कैसा है ये। और अभी हम इसको डालेंगे, बिछाएंगे बेड पर। कर दो। हाँ, पन्नी तो उतारनी है इनकी। वही होता है। ये वाली ना? क्या समुद्र का पड़ा है जो? तो जब फोल्डर इस तरीके से कर रखा था। पर ये कितने इंचेस के है? 6 लग तो नहीं रहे अरे भाभी फुल लेकर रुक जाओ अभी। ये इसमें ये वैक्यूम उसमें हमें पढ़ाना है। ये खोल देना पूरा। आयो ये 6 इंच के है ये? अरे भाई उसने वो कर रखा है वो वैक्यूम दो का फूल जाएगा। वैक्यूम से तो कर रखा है, पर ये लिटरली लग भी नहीं रहे 6 इंच के हैं, है ना? ये तो एक के बिना लग रहे मुझे। खोलो देखते, खोल के क्या जादू निकलता है, कहाँ से हवा भरती है इसमें। ये पैक नहीं होंगे इस तरीके से, सही कह रहे हो, वैक्यूम के बिना। पॉलिथीन बाहर की तरफ खींच लो। अरे अभी हमें ये देखना पड़ेगा कि ये सॉफ्ट किस साइड का है, डार्क ग्रे या लाइट ग्रे तरफ से, और हार्ड किस साइड से है, दोनों देखना पड़ेगा। ये हो गया हमारा डन गद्दे। पता नहीं इस पर क्या लग गया बेडशीट पे। और अभी हमारा यहाँ और हमारा ये वाला गद्दा जो है ये हम बिछाएंगे इस पर, क्योंकि इसमें मैंने अभी के लिए ब्लैंकेट और ये छोटे मोटे गद्दे डाले हुए थे, इसको हम डाल देंगे इस पर। तो इसका फोल्डिंग का भी हो जाएगा और अंदर वाले का भी हो जाएगा, है ना? इसको उठा के सारे को ऐसे कैसे उसमें रख दूंगा, बेड के अंदर डाल देंगे इसे। हाँ ये दुतई वगैरह धुलवा के रखूँगी अब। अभी तो रख रही हूँ, तो भी से ये इस पे हो गया चद्दर। पोटली बना रखी है, अरे जाएगा ही नहीं, चेयर पे या बेड पे यहाँ रखा ही रहता है। अच्छा क्योंकि बेड पे परमानेंट सामान पड़ा ही रहता है ना। ये मेरा क्या बैग में बोतल निकल रही है, खट्टी हो रही है, फ्रिज में डाल दो, काम आ जाएंगी। आते जाते ट्रैवलिंग के टाइम पर याद आती है छोटी छोटी बॉटल्स। लोकेशन हो रही है, मजा आ गया भाई बेडशीट पे बिछ के।
गद्दे पे वो करो एक सॉफ्ट हो रहा सॉफ्ट है। हाँ, ठीक है। मेरी जीवन ऐसे ही स्मूथ हो जा। क्या नाम 5-7 महीनों में हो जाएगा। मुझे सुबह पूरी के साथ में आप आलू बनवाओगे या छोले बनवाओगे? आलू। तो आलू। टमाटर तो बेबी फिर भी लाने पड़ेंगे। हाँ टमाटर लाने पड़ेंगे, लाने की वजह से नहीं कह रहा मैं। ठीक है। हाँ हाँ छोले छोले पूरे के साथ थोड़े अच्छे लगते। क्या अच्छे लगे आलू टमाटर? सूखी सब्जी अच्छी लगती है। तो सूखी सब्जी बनाऊँ कल आलू की? आलू वो क्या बोलते हैं, आलू गोभी बना लो। आलू गोभी पिट्ठा ले आओ, मेरी मानो तो पिट्ठा पूरी बना लेंगे। चलो चल रहा हूँ, चलो क्या हो रहा है? मैं नहीं जा रहा बेबा, आप चल जाओ, मुझे व्लॉग डालना है अभी एडिट करके। आप इतना आओगे तो मैं व्लॉग डाल दूंगी, ठीक है? तो एक तो पेठा ले आना, सब्जियां लेना क्योंकि टमाटर भी खत्म हो रहे हैं, और हरी मिर्च याद से ले आना। अब ये 2-3 चीज़ ले आओ, ज़्यादा सब्जी मत लाओ क्योंकि आप भी जा रहे हो फिर, ठीक है? और दूध और दही तो लाने ही है, ओके? तो आप जाके संभाल लेगा, और मैं तब तक व्लॉग डाल देती हूँ, और इस व्लॉग को हम कर देते हैं यहीं पर एंड। ओके बेबी, टाटा बाय बाय करो। टाटा बाय बाय, गुड नाइट, सी यू सून।